टू डॉक्टर नूरी चैनल। जी दोस्तों, हम डिस्कस कर रहे थे डिफरेंट डिजीज़ और इसकी मैनेजमेंट के बारे में। तो आज जो हमारे इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है वो बर्न है, ठीक है, जलना। तो नॉन फार्माकोलॉजिकल के थ्रू हम बर्न एरिया को पुट करते हैं अंडर टेप वार्म के वाटर के साथ, या डू नॉट ब्रेक ब्लेस्टर्स, ठीक है, उसको ब्लेस्टर को ब्रेक नहीं करते। इस तरह हम इसकी ट्रीट कर सकते हैं। फार्माकोलॉजिकल की बात करें तो इसमें हमने इफ़ ब्लेस्टर ब्रोकन, अगर वो ब्लेस्टर टूट गए, ठीक है, तो इसमें वॉश करते जेनिटाइल के साथ, विद सोप के साथ, कोल के साथ क्लीन, इसके साथ फिर जेनेफ्लॉक्स वायलेट देते, ठीक है, क्रिस्टल्स, ठीक है, या सल्फोडाइजिंग देते, या एक्सपोज करके उस एरिया को, ठीक है। फ्लूइड रिप्लेसमेंट करते हैं, 1 to 5 इन्फ्यूजन करते हैं, ऑक्सीजन इन्हेलेशन देते, पेनाडोल देते। अगर सीवियर पेन हो तो मॉर्फिन देते हैं, ठीक है, मॉर्फिन या इंजेक्शन ट्रेमाडोल देते, ट्रामोल्स इंजेक्शन ग्रेविनेट देते हैं, ठीक है, स्टार्टिंग में। अगर टेटनस प्रोफ्लैक्सिस हो तो फिर इसके बेंजाइल पेंसिलिन देते हैं, ठीक है, 4 mg यूनिट स्टाइल में, ठीक है। फिर चिल्ड्रन के लिए 1.5 यूनिट स्टेरॉइड में देते हैं इंजेक्शन, ऑक्सीडल से लेजर्स, ठीक है। अगर ब्रेंस हो तो फिर ग्रोच डर्माजीन्स जो कि स्लीवर सल्फेडाइजीन्स के लिए देते हैं, बर्नोल देते हैं, ठीक है, प्रोफ्लैक्सिस ऑइंटमेंट देते थे। फिर इसकी हम ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अगर कफ़ी है तो कफ़ी की मैनेजमेंट की अगर हम बात करें, इस कफ़ को किस तरह इसकी ट्रीट कर सकते हैं। अवॉइड करें कोल्ड एरिया से, स्टीम इन्हेलेशन, प्रोडक्टिव कफ़, ठीक है, इसके लिए हाइड्रीन देते हैं, एसिफाइल देते हैं जो कि सिरप है, या ब्रेटिनाइल देते हैं सिरप, मोनटेल दे के हम इसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। ड्राई कफ़ की अगर हम बात करें तो इसकी हम किस तरह ट्रीटमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले हम पोलामनोल देते हैं सिरप इसके लिए, ठीक है। इसके बाद हम बेबिन ऑयल, ठीक है, फॉर चिल्ड्रन के लिए देते हैं, हाइड्रोलिन डीएम देते हैं सिरप। ट्रीट करते हैं स्पेसिफिक केसेस ऑफ कफ के, ठीक है, वेदर्स हो, अस्थमा हो, ठीक है, या एलर्जिक हो। कफ विद स्पोटम अगर इन फीवर भी हो, या रिक्वायर्ड कल्चर या एंटीबायोटिक अकॉर्डिंग टू द कल्चर सेंसिटिव के हिसाब से हम इसकी ट्रीटमेंट कर देते हैं। जो नेक्स्ट डिजीज़ है वो जॉइंटिस है। जॉइंटिस की अगर हम सिम्टम की अगर बात करें तो इसमें फैटिग होता है, एब्डोमिनल हमारी है, पेट में दर्द होना स्टार्ट होता है, फीवर होता है, वेट हमारी लूज हो जाते हैं, वोमिटिंग होता है, पेल स्टूल होता है, डार्क यूरिन डार्क आना स्टार्ट हो जाते हैं। और इसमें हम इसकी क्या कर देते हैं, ये मोस्टली सॉर्दर्न बिलियंस में होता है, ठीक है, सीबीसी कर देते हैं, ठीक है, सीबीसी करके हम इसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं, सीबीसी। इसकी मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो मैनेजमेंट में हमने सबसे पहले ठीक है टैबलेट देते ओरसो, ठीक है, 500 mg दे देते हैं इसको, ठीक है। इसके बाद क्लेस्ट्रीमाइन देते हैं, चेयर्स के 1 शेयर्स देते हैं डिजोल्व फॉर्म में, ठीक है, कप ऑफ वाटर में, ठीक है। इंजेक्शन देते हैं, विटामिन के इंजेक्शन देते हैं स्टार्टिंग में, सिरप हीपा देते हैं, मर्जा 2TS-F देते, 2D, ठीक है, या का स्पेसिफिक RS की वजह से, या क्रेनिसोमिया सर्जरी करते, कार्सिनोमिया सर्जरी करते। इसकी हम जॉइंटिस की हम क्या कर सकते हैं, ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अगर इफ़ स्टोन्स है तो रिमूवल ऑफ गाल ब्लेडर से स्टोन, जो कि गाल ब्लेडर से स्टोन को रिमूव करके हम इसकी क्या कर सकते हैं, ट्रीटमेंट कर सकते हैं। या क्लोरिनिगाइटिस हो तो एंटीबायोटिक दे के हम इसकी ट्रीटमेंट कर सकते हैं। सीज़र की अगर बात करें तो इसमें क्या होता है सिम्टम्स, सबसे पहले जो सिम्टम्स है सीज़र्स की, जो कि क्या है, जो कि लूजिंग का कॉन्शियसनेस लूज होना, ठीक है, फॉलोड बाय कन्फ्यूजन होना, क्योंकि अनकंफर्टेबल मसल स्पेस होना, ड्रेलिंग होना, फोर्ड होना, ठीक है, इसमें बेटिंग ऑफ योर आइज टोंग्स, ठीक है, या ब्रीटिंग होना, क्लीनिंग कोचिंग होना योर टीथ, ठीक है, हैवी स्टेंज टेसिस आना, ठीक है, सडन रैपिड मूवमेंट्स ऑफ आइस की, अचानक आइस की मूवमेंट आना, ये सारे सीजर्स की सिम्टम है। फॉलिंग ऑफ आइस, आंखों का गिरना, ये सारे इसकी क्या है, सीजर्स की। अगर इसकी मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो इसमें सबसे पहले हम इसको मेंटेन्स करते हैं ऑन वेरी प्लेस रिकवरी पोजीशन में। फिर इसके बाद हम डायज़ेपिम देते हैं, ठीक है। इसके बाद इफ़ चैतन है तो फिर हम इसके बाद इसको 0.5 mg दे देते हैं रेक्टली एक्सीडिंग से, ठीक है। इसके बाद एडल्ट हो तो हम इसके लिए 10 mg देते हैं। अगर चिल्ड्रन है तो हम इसकी इतना देते हैं, ठीक है। इफ़ चिल्ड्रन है तो हम इसकी 0.5 mg हम इसकी दे देते हैं रेक्टली, नॉट एक्सीडेड 10 mg। अगर एडल्ट हो तो 10 डायल्यूटेड
डायज़ोपेम जो कि दे देते हैं 10 mg इसके लिए, ठीक है। 1/2 हाफ डायल्यूटेड डायज़ोपेम 3 ml, ठीक है, देते हैं, ठीक है। अगर कंक्लूजन स्टिल अगर कंटिन्यू रहे तो रिपीट इट आफ्टर 5 मिनट के बाद हम इसको देते रहेंगे ग्लूकोस, फिर या डेक्सट्रोस, इंसुलिन, हम इसकी इंजेक्शन देते हैं। ये सारे थे डिफरेंट डिजीज़। सीजर्स हो गया, ठीक है, जॉइंटस हो गया, काफ़ी हो गया, बर्न्स हो गया, इनका ट्रीटमेंट और इसको किस तरह ट्रीट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करें, कमेंट कीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए तो। फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट डिजीज़ में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक यू वेरी मच।